محمد الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم حضرات محترم آج کے درس میں ہم قرآن حکیم فرقان مجید کی عظیم سورت سورہ یاسین شریف کا تعارف اس کی فضیلت اور اس کے اندر پائے جانے والے علوم اور معرفت کے اور برکت کے جو خزانے ہیں اس حوالے سے مختصر گفتگو کریں گے آج جو ہماری آنے والی حفاظ اکرام کی منزل ہے غالباً اس کا آغاز بھی یاسین شریف سے ہی ہو رہا ہے اس لیے موقع کی مناسبت ہے تو میں نے سمجھا کہ اگر آپ اس کا تعارف سن لیں گے تو رات کو نماز تراویح میں پوری یاسین شریف سن لیں گے تو یہ نور و نالا نور ہو جائے گی برکت ہو جائے گی ایک دوسرا اس عمل کا زیادہ ثواب ہوتا ہے جس عمل سے پہلے انسان نیت کر لے اب دیکھیں نا جب ہم نماز شروع کرتے ہیں تو نماز سے پہلے ہم نماز کی نیت کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں اور نیت کو نماز کے اندر شرط قرار دیا گیا ہے اسی طریقے سے ہم روزہ رکھتے ہیں تو نیت کرتے ہیں یا کہ نہیں کرتے تو اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ نیت المؤمن خیر من عمله حضور نے فرمایا کہ مومن کی جو نیت ہے نا وہ اس کے عمل سے بہتر ہے کیوں کہ جب بندہ نیت کر لیتا ہے پھر اللہ تعالیٰ اس کی نیت کے مطابق اس کو اجر عطا فرماتا ہے پھر ایک اور بخاری شریف کی حدیث ہے کتاب الایمان کے اندر اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انما الاعمال بالنیات کہ انسان کو جو اعمال کی جزا دی جاتی ہے اس کی نیت کے مطابق دی جاتی ہے اس لیے ہر اچھے کام سے پہلے اچھی نیت کر لینی چاہیے اللہ رب العالمین اس لیے چونکہ آج رات کو سورہ یاسین کی منزل ہے تو میں نے سوچا میں اس کے فضائل بیان کر دوں گا تو ہم اس نیت سے اس کو سن لیں گے تو سننے کا بھی ثواب ملے گا اور اس کی جو برکات اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں وہ بھی ہمیں عطا فرمائے گا پھر آج کی جو انشاءاللہ ہماری مجلس ہے یہ اسلام کے عظیم سپوت عظیم صحابی رسول جن کو جرنیل اسلام کہتے ہیں اور یہ اسلام کے وہ جرنیل تھے کہ جن کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جرنیل اسلام قرار دیا اور ان کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو لقب عطا فرمایا تھا کہ یہ خالد بن ولید سیوفم من سیوف اللہ ہے ان کا لقب سیف اللہ تھا حضور نے فرمایا کہ اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار کا نام خالد بن ولید ہے اتنی عظیم شخصیت تھے اور میرے لیے زیادہ اس میں اعزاز ہے روحانیت ہے اس وجہ سے کہ میرا جس خاندان سے تعلق ہے ہم حضرت خالد بن ولید کی اولاد سے تعلق رکھتے ہیں ہمارا جو خاندان ہے یہ سودزئی خاندان کہلاتا ہے اور یہ حضرت خالد بن ولید کی اولاد میں سے ہم لوگ ہیں تو یہ ہمارے جد کریم بھی لگتے ہیں تو آج چونکہ ان کا دن ہے تو اس لیے انشاءاللہ آج کے اس مجلس کو ہم ان کے ایصال ثواب کریں گے قرآن حکیم فرقان مجید کی سورہ یاسین کا ترتیب مصحف کے اعتبار سے جو نمبر ہے یہ 36 نمبر کی صورت ہے کتنی ہے ترتیب مصحف جو قرآن پاک کے اندر ترتیب ہے اس کی وہ اس کا نمبر کتنا ہے 36 اور ترتیب نزولی کے اعتبار سے جس ترتیب سے یہ نازل ہوئی ہے اس اعتبار سے اس کا نمبر 41 ہے اللہ تعالیٰ کے پیارے حبیب لبیب نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے سورہ اس یاسین کے بے شمار فضائل بیان فرمائے ہیں ایک تو یاد رکھیں کہ اس کی 83 آیات ہیں اور یہ مکی سورت ہے سورہ یاسین کون سی سورت ہے مکہ کے اندر نازل ہوئی ہے مکی سورت ہے 83 اس کے اندر آیات ہیں اور 5 اس کے رکوع ہیں کتنے رکوع ہیں 5 رکوع ہیں اور اس کی جو فضیلت مرتبہ اور مقام میرے مصطفیٰ کریم نے بیان فرمایا ہے وہ جو ہے وہ بے شمار ہیں
میں اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, میرے سامنے حدیث پاک ہے, سنن ترمذی کی حدیث ہے, اور امام ترمذی نے اس حدیث کو ترمذی شریف میں حدیث نمبر 2887 نمبر پر اس حدیث کو نقل فرمایا امام ترمذی نے, اور سنن داروی کے اندر اس حدیث کا نمبر ہے 3417. تو صحیح حدیث ہے, اور اس حدیث کے راوی ہیں حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے پیارے حبیب لبیب نبی رحمت جناب سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, حضور نے فرمایا کہ ہر چیز کا اللہ نے کوئی نہ کوئی دل بنایا. کیا فرمایا؟ ہر چیز جو بھی خدا کی مخلوق ہے اس کا اللہ نے کوئی نہ کوئی دل بنایا. دل سے مراد یہ کہ اس کی کوئی مرکزی حیثیت اللہ تعالیٰ نے اس کے وجود کے اندر رکھی ہے. اور حضور نے فرمایا کہ ہر چیز کا قلب ہوتا ہے, ہر چیز کا دل ہوتا ہے, اور فرمایا قرآن حکیم کا دل سورہ یاسین ہے. قرآن پاک کا دل کیا ہے؟ سورہ یاسین ہے. پھر سرکار نے فرمایا کہ جس نے یاسین شریف کو پڑھا, یعنی جس نے سورہ یاسین کو پڑھا اور اس کو یاسین پڑھنے کی وجہ سے اللہ رب العالمین ایک دفعہ سورہ یاسین پڑھنے سے اللہ تعالیٰ اسے اس کو 10 قرآن حکیم مسلسل ختم کرنے کا اجر عطا فرمایا. یعنی جس نے ایک دفعہ سورہ یاسین شریف کو تلاوت کیا ایک روایت کے مطابق, اور ایک روایت کے مطابق حضور نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جس نے ایک دفعہ سورہ یاسین شریف کو پڑھا تو اللہ تعالیٰ اس کو 11 قرآن حکیم ختم کرنے کا ثواب عطا فرمایا. پھر اسی طریقے سے بعض سورتوں کے نبی علیہ السلام نے فضائل بیان فرمائے, جیسے سورہ اخلاص ہے قل ہو اللہ احد, اس کے بارے میں حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ جس نے 3 دفعہ قل ہو اللہ احد پڑھا تو اس کو اللہ تعالیٰ ایک قرآن حکیم ختم کرنے کے برابر ثواب عطا فرمایا. تو اس طرح بعض صورتیں ایسی ہیں کہ جن کے اندر اللہ تعالیٰ نے اتنے فضائل اتنے مناقب رکھے ہیں, تو سورہ یاسین کو ایک دفعہ پڑھنے سے جو ہے وہ ایک روایت کے مطابق 10 قرآن حکیم کے برابر اللہ ثواب عطا فرماتا ہے, اور ایک روایت کے مطابق اللہ تعالیٰ 11 قرآن حکیم پڑھنے کے برابر ثواب عطا فرماتا ہے. اس لیے جب بھی کسی کو موقع ملے تو وہ سورہ یاسین شریف کی ضرور تلاوت کیا کریں, اس کے بہت سارے فضائل ہیں. دوسری حدیث ہے, یہ سنن دارمی کی ہے. اس حدیث کے راوی ہیں حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ. آپ بیان فرماتے ہیں کہ جس شخص نے کسی رات میں سورہ یاسین کو پڑھا اللہ عز و جل اس رات میں اس شخص کی بخشش اور مغفرت فرمائے. یعنی جو بندہ یہ چاہے کہ رات کو اب بستر کے اوپر جانے سے پہلے اپنے رب سے اپنی مغفرت کرا لے, اس کا میں آسان سلیزہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں, آسان ترجمہ, کہ اگر کوئی یہ شخص چاہے کہ رات کو بستر پر جانے سے پہلے میں اپنے گناہوں کی بخشش اور مغفرت کی سند لے کر اپنے بستر پر جاؤں, تو اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ رات کو سونے سے پہلے سورہ یاسین کی تلاوت کرو, وہ رات اس رات خدا تمہاری بخشش لکھ دے گا. کتنی بڑی فضیلت ہے کہ یہ پتہ چلا کہ سورہ یاسین پڑھنے سے انسان کے گناہوں کی بخشش ہوتی ہے, یہ گناہوں کے کفارے کے طور پر جو پڑھی جاتی ہے, اللہ تعالیٰ ہم سب کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے. تیسری حدیث ہے, یہ بھی سنن دارمی کی حدیث ہے, اور اس حدیث کے راوی ہیں حضرت عطا بن رباح رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ بھی عظیم صحابی رسول ہیں. آپ بیان کرتے ہیں کہ مجھے یہ حدیث پہنچی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے دن کے ابتدائی حصے میں سورہ یاسین شریف کو پڑھا, پہلی حدیث میں کیا فرمایا تھا حضور نے کہ جس نے رات کو سونے سے پہلے سورہ یاسین کو پڑھا تو اس نے اپنی بخشش کرا لی, دوسری حدیث میں اس کی مزید فضیلت کو بیان کرتے ہوئے حضور نے فرمایا کہ جس نے دن کے ابتدائی حصے میں, مثلاً فجر کے لیے لوگ اٹھتے ہیں, تہجد کے لیے اٹھتے ہیں, تو بندے اگر انسان کے پاس ٹائم ہو تو وہ ایک دفعہ سورہ یاسین شریف
ज़रूर पढ़ ले। फरमाया कि जिस शख्स ने दिन के इब्तदाई हिस्से में सूरह यासीन शरीफ को पढ़ा, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी तमाम दिली हाजात और मुरादों को पूरा कर देगा। मसलन अगर कोई बंदा चाहे कि मेरी कोई मुराद पूरी हो, कोई बंदा चाहे कि मेरी ये हाजत पूरी हो, कोई बंदा ये चाहे कि मेरी ये ज़रूरत अल्लाह ताला पूरी कर दे, तो अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि सुबह के वक़्त जब उठो तो दिन के इब्तदाई हिस्से में अल्लाह के बारगाह में नियत करके कि खुदाया ये मेरा काम फंसा हुआ है, मैं इस मुश्किल में गिरफ्तार हूँ, या ये मेरी ज़रूरत है और इस ज़रूरत मैं चाहता हूँ कि ये मेरा मसला हल हो जाए, तो फरमाया कि अल्लाह के हबीब ने कुरानिक वजीफ़ा बताया है कि सुबह उठकर फजर की नमाज से पहले या दिन के शुरू होने से पहले अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो उस काम की नियत करके कि अल्लाह मेरा ये मसला हल कर ले, एक दफ़ा सूरह यासीन शरीफ की तिलावत कर ले, मेरे नबी ने फरमाया कि खुदा उसकी उस हाजत को पूरा कर दे। पता चला कि सूरह यासीन पढ़ने, सूरह यासीन दुआ की और मुराद के पूरे होने की दुआ का गुर है जो अल्लाह ताला ने हमें और अल्लाह के रसूल ने हमें अता फरमाया है। तो पहली हदीस में क्या फरमाया था, रात को पढ़ोगे तो तुम्हारी बख्शिश हो जाएगी और दिन के इब्तदाई हिस्से में पढ़ोगे तो अल्लाह तुम्हारे दिल की सारी मुरादों को पूरा कर देगा। अब आप देखें कि एक इस एक सूरत के अंदर अल्लाह ताला ने कितने बड़े इनामात रखे हैं, कितने बड़े इकरामात रखे हैं, कितनी बड़ी बख्शिशें और अताएं रखी हैं। बाज़ लोग होते हैं कि बहुत सारी आजमाइशों में गिरफ्तार होते हैं, मुश्किलात में गिरफ्तार होते हैं और वो इंतज़ार में होते हैं कि अल्लाह ताला मेरे इस मामले का कोई ना कोई सबब बनाए। एक दफ़ा नबी पाक की हदीस के मुताबिक हमें नियत करके सुबह सुबह एक दफ़ा सूरह यासीन की तलावत करनी चाहिए, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ये मेरे नबी का बताया हुआ वजीफ़ा है, इससे अल्लाह ताला हमारी हाजतों को पूरा फरमाएगा। चौथी हदीस, इस हदीस को हजरत शहर बिन होशब रदी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं और ये सुनने दारमी की हदीस है। आप कहते हैं कि हजरत सैयदना अब्दुल्ला इब्ने अब्बास जो मुफस्सिर कुरान है, नबी पाक की बारगाह के मुफस्सिर कुरान है, हुजूर ने उन्हें कुरान की तफसीर सिखाई है और उन्होंने कुरान की तफसीर इब्ने अब्बास, नबी पाक के सहाबा में हजरत इब्ने अब्बास वो सहाबी हैं कि जिनकी कुरान की तफसीर है और जिस तफसीर का नाम है तफसीर इब्ने अब्बास। क्या है, हुजूर पाक के सहाबा इकराम के अंदर हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु, ये नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जो है वो ख़ानदानी रिश्ते में भी लगते थे, हजरत अब्बास के बेटे थे और हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु आप बयान फरमाते हैं कि जिस शख्स ने सुबह के वक़्त यासीन शरीफ को पढ़ा वो यासीन शरीफ शाम तक उसके लिए काफ़ी है, और जिस शख्स ने रात के वक़्त से यासीन शरीफ को पढ़ा तो वो यासीन शरीफ सुबह तक उसके लिए काफ़ी है। क्या मतलब, इसका माना ये है कि अगर कोई बंदा चाहे कि दिन को भी खुदा की हिफाजत में रहे और रात को भी खुदा की हिफाजत के अंदर रहे और दिन के अंदर रोनमा होने वाले हर किस्म की मुसीबत से, परेशानी से, आजमाइश से, दुख से, तकलीफ से और किसी बीमारी से, मुश्किल से बचा रहे, तो फरमाए वो दिन के हिस्से में सूरह यासीन को पढ़े, और बंदा चाहे कि रात मेरी खैरियत से गुजरे और अल्लाह ताला मेरी उस रात की हिफाजत करे, तो फरमाए रात को जो है वो रात को भी सूरह यासीन की तिलावत करे। तो यहाँ हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमें इस तरफ भी इशारा दिया है जो दिन प्रोटेक्शन चाहते हो अपने जिस्म दी तो क्या करो, यासीन पढ़ो, जो रात में प्रोटेक्शन चाहते हो तो यासीन पढ़ो। ये इंसान की है, अगर इंसान चाहे कि अल्लाह ताला मेरी हर किस्म की मुसीबत, परेशानी, दुख, तकलीफ, आजमाइश से हिफाजत फरमाए, तो इंसान की हिफाजत का वजीफा सूरह यासीन शरीफ है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो दिन को पढ़े उसके लिए दिन के लिए एक यासीन काफी है और जो रात को पढ़े रात के लिए उसके लिए यासीन शरीफ काफी है। कितनी बड़ी इसकी अजमत है और कितनी बड़ी फजीलत है। पांचवी हदीस है, ये हदीस सुनन कुबरा के अंदर है, सुनन अबू दाऊद के अंदर है, सुनन इब्ने माजा के अंदर है, मुसनद इमाम अहमद के अंदर है। इतने मुहद्दिसीन ने इस हदीस को नकल फरमाया, हवाला साथ में नकल है।
حضرت موقر بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. آپ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یاسین قرآن کا دل ہے، اور جو شخص بھی اللہ کی رضا اور آخرت کے لیے اس کو پڑھے گا، اللہ رب العالمین اس کی زندگی کے پچھلے گناہوں کو معاف کر دے گا. سچے دل سے بندہ اپنے گناہوں سے توبہ کر کے اور آئندہ گناہ نہ کرنے کا ارادہ کر کے، فرمایا نیت کر کے یاسین شریف پڑھ لے، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے گناہوں کی معافی فرما دے گا. اور پھر اسی حدیث میں حضور نے فرمایا کہ تم اپنے مردوں کی بخشش کے لیے یاسین شریف کی تلاوت کیا. جو ہمارے مرحومین ہیں، والدین ہیں، بہن بھائی ہیں، عزیز و اقارب ہیں جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں، تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کی بخشش کے لیے یاسین شریف کو پڑھا کرو. فرمایا جو شخص یاسین شریف کو اپنے مردوں کی بخشش کے لیے پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی بخشش فرما دیتا ہے، ان کے درجات کو بلند فرماتا ہے، اور زندوں کا مردوں کے لیے سب سے بہترین تحفہ دعا ہوتی ہے. اور اس دعا کے لیے بھی سب سے بہترین تحفہ کیا ہے کہ بندہ کیا کرے، اپنے مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے یاسین شریف کو ضرور پڑھا کرے. پھر ایک اور حدیث پاک ہے، حدیث نمبر 6 ہے، اس کو حضرت امام طبرانی نے نقل فرمایا، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. آپ بیان فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو شخص ہر رات سورہ یاسین پڑھ کر پڑھے اور اس پر دوام کرے، دوام کا مطلب کیا ہے، ہمیشہ اپنا وظیفہ بنا لے زندگی کا، کیا کر لے، جو شخص ہر روز رات کو سونے سے پہلے سورہ یاسین کو پڑھ لے اور اس پر دوام کرے، دوام کا مطلب کہ ہمیشگی اختیار کرے، ناغا نہ کرے. دوام، یہ دوام اردو دا لفظ ہے، اس دا آسان ترجمہ ہے کہ ناغا نہ کرے، بندہ پابندی نہ رات کو سورہ یاسین کا وہ اپنی زندگی کا وظیفہ بنا لے. تو اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا کہ جب بھی وہ شخص فوت ہوگا، اللہ تعالیٰ اسے شہادت کی موت عطا فرمائے گا یا درجہ شہداء میں خدا اس کو شامل کرے گا. اگر بندہ چاہے کہ مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ اس کے شہداء، اس کو شہداء کا درجہ عطا فرمائے اور اس کا حشر شہداء کے ساتھ ہو، ان شہداء کے ساتھ جن کی فضیلت میں اللہ نے قرآن نازل فرما کے فرمایا وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، کہ جو لوگ اللہ کے راستے میں قتل کیے جاتے ہیں یا فوت ہو جاتے ہیں تو ان کو مردہ مت کہو، بل احیاءٌ، بلکہ وہ زندہ ہیں. اور دوسری آیت میں اللہ نے فرمایا کہ اللہ کے ہم بل احیاءٌ عند ربهم يرزقون، خدا کے ہاں ان کو رزق بھی دیا جاتا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو شخص یہ چاہے کہ خدا اس کو آخرت میں شہداء کے ساتھ اٹھائے، یا اس کا حشر شہداء کے ساتھ کرے، یا اس کو درجہ شہداء کے اندر شامل فرمائے، تو وہ اپنی زندگی کا معمول بنا لے کہ وہ ہر روز کوئی ایک وقت مقرر کر لے، اس میں سورہ یاسین کی تلاوت کر لیا کرے اور اس پر وہ دوام کرے، اللہ تعالیٰ اس کو شہداء کا مرتبہ اور شہداء کے ساتھ اس کا حشر فرمائے گا. 7 حدیث ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ دیکھیں ایک سورت کے مطابق نبی پاک نے کتنی حدیثیں ارشاد فرمائی، اس سے آپ سورہ یاسین شریف کی فضیلت، اس کے مرتبے اور اس کے عظمت کا اندازہ لگا سکتے ہیں. 7 حدیث ہے، اور اس حدیث کو امام بزار نے روایت کیا ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. آپ فرماتے ہیں کہ حضور نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے یہ پسند ہے کہ میری امت کے ہر شخص میں کے دل میں سورہ یاسین ہو. کیا فرمایا حضور نے کہ مجھے یہ پسند ہے، مجھے مصطفیٰ کو جو پسند ہے وہ کیا ہے؟ حضور نے فرمایا کہ میری امت کے ہر شخص کے دل میں سورہ یاسین ہو. اور ایک اور روایت کے مطابق حضور اللہ نبینا علیہ السلام نے صحابہ کو مخاطب کر کے فرمایا کہ سورہ یاسین قرآن کا دل ہے. حضور نے کیا فرمایا کہ سورہ یاسین قرآن کا دل ہے، اور فرمایا میں مصطفیٰ یہ چاہتا ہوں. حضور کیا فرمایا، میں مصطفیٰ یہ چاہتا ہوں، مجھ مصطفیٰ کی یہ خواہش ہے کہ قرآن کا دل ہر مومن کے دل میں رہے. اللہ اکبر، کتنا بڑا اعزاز ہے. دیکھیں نا، ہمارے ہاں
का जब किसी को एजाज देना हो तो कहते हैं दिल दिल से दिल मिला हुआ है, ये कहते हैं या नहीं कहते हैं? कि दिलों से दिल क्या हुए हैं, मिले हुए हैं, या कहते हैं या दवा दे दिल मिले हैं जी, ये हम कहते हैं या नहीं कहते हैं? तो अगर बंदा चाहे कि इंसान का दिल कुरान के दिल से मिल जाए, इंसान का दिल कुरान के दिल से मिल जाए, तो वो कोशिश करे कि सूरह यासीन को जबानी याद कर ले। क्या कर ले? अगर जबानी याद नहीं भी कर सकते हैं तो उसको देख कर पढ़ लें, लेकिन पढ़ें जरूर, क्योंकि यासीन से ताल्लुक कुरान के दिल से ताल्लुक है, और जो दिल के करीब होता है वो कभी भूलता नहीं, वो नजरों के सामने भी होता है, वो सोच के सामने भी होता है, वो फिक्र और तसव्वुर और तखय्युल के सामने भी होता है। तो इसलिए नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये सूरह यासीन ये कुरान का दिल है, और मुझ मुस्तफ़ा की ये ख्वाहिश है कि कुरान का दिल हर मोमिन के दिल में रहे। कितना बड़ा एजाज है, जरा सोचे तो सही, कितनी बड़ी मोहब्बत का पैगाम है। इसलिए अगर बंदा चाहे कि कुरान को दिल को अपने दिल में रखे, तो चलते फिरते उठते बैठते जब भी इंसान को मौका मिले, जब भी उसके पास वक्त हो, सूरह यासीन 10 से 15 मिनट के अंदर आप आराम से पढ़ सकते हैं अगर सही बंदा, तो जड़ कोई ज़्यादा खान साहब की तरह तेज हो तो 15 मिनट पढ़ लेते हैं माशाल्लाह। तो इस वास्ते जनाब वो कोशिश करें कि सूरह यासीन को अपनी ज़िंदगी का वजीफा बनाएं। क्यों? गुनाहों की मगफरत अल्लाह के हबीब ने फरमाया इसके अंदर है। हुजूर ने फरमाया कि हाजात पूरी हो जाती करनी है तो इस सूरत को पढ़ें। हुजूर ने फरमाया दिन और रात की प्रोटेक्शन चाहते हैं तो सूरह यासीन को पढ़ें। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर बंदा के सूरह यासीन कुरान का दिल है, और मैं मुस्तफ़ा ये चाहता हूँ कि कुरान का दिल मोमिन के दिल के अंदर रहे, तो मोमिन के दिल के अंदर अगर कुरान का दिल आ जाए, और जिस दिल के अंदर कुरान का दिल मौजूद हो, उस दिल के अंदर अल्लाह तकवे का नूर पैदा करता है, ईमान का नूर पैदा करता है, मारिफत का नूर पैदा करता है, फिर अल्लाह ताला उसके उसको ऐसी मारिफत अता फरमाता है जो बैठा वो दुनिया के अंदर होता है, खुदा बंदे कुद्दूस उसके सामने से हिजाबात को हटा देता है। आठवीं हदीस है, और इस हदीस को हजरत अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं। आप फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जिस मैयत के पास सूरह यासीन को पढ़ा जाएगा, अल्लाह ताला उस पर आसानी फरमा देगा हिसाब किताब के अंदर। जब भी कोई बंदा फोत हो जाए तो उसके पास बैठकर सूरह यासीन को पढ़ना चाहिए, उससे ये होगा कि अल्लाह ताला उस जिसके लिए सूरह यासीन पढ़ी जाती है उसकी जब तदफीन होगी तो अल्लाह ताला उसके हिसाब किताब के अंदर आसानी कर देगा। एक और रवायत के मुताबिक नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अगर बंदा मर्जुल मौत के अंदर मुबतला हो, उसकी रूह कब्ज ना हो रही हो, सुकरात के आलम के अंदर हो, और मौत की सख्ती की शिद्दत उसके ऊपर छाई हुई हो, और इंसान परेशान हो कि पता नहीं इसका क्या हशर होगा, तो अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उसके करीब बैठ कर सूरह यासीन की तिलावत करो, अल्लाह उसकी रूह को आराम से कब्ज फरमा, उसकी मौत की सख्ती दूर हो जाएगी, उसकी मौत की शिद्दत जो है वो क्या हो जाएगी, वो दूर हो जाएगी। इसी तरीके से शोबुल ईमान के अंदर अबू कलाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि जिसने यासीन को पढ़ा उसको बख्श दिया जाएगा, और जिस शख्स को खाने में कमी का खौफ हो, फरमाया कि वो सूरह यासीन पढ़े, वो खाना उसके लिए काफी हो जाएगा। और जिसने मैयत के पास सूरह यासीन को पढ़ा उस पर आसानी हो जाएगी, और फरमाया कि जिसने बाज ख्वातीन होती है ना कि जब उनको प्रेगनेंसी का वक्त आता है, बच्ची बच्चे की पैदाइश का वक्त आता है, तो बाज ख्वातीन ऐसी होती हैं कि जिन पर तकलीफ बहुत ज़्यादा होती है, तो अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ये जो माएँ बहनें मेरी सुन रही हैं वो इसको नोट कर लें कि जिस वक्त औरत को बच्ची बच्चे की पैदाइश का वक्त हो और अगर उसकी तकलीफ में शिद्दत हो, बाज ख्वातीन होती हैं कि जिनको बच्ची बच्चे की पैदाइश के वक्त बहुत ज़्यादा तकालीफ से गुजरना पड़ता, तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कोई दूसरी औरत उसके करीब बैठ कर सूरह यासीन पढ़ ले, अल्लाह ताला उसकी मुश्किल आसान कर दे। यानी हर मुश्किल के हल के लिए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सूरह यासीन का वजीफा दिया। हाजत पूरी करनी है, यासीन शरीफ पढ़ो। रात को की मगफरत चाहते हो, यासीन शरीफ पढ़ो।
दिन की मगफरत चाहते हो यासीन शरीफ पढ़ो, रिज़्क में इजाफा चाहते हो यासीन शरीफ पढ़ो, खाने में बरकत चाहते हो यासीन शरीफ पढ़ो, उम्र के अंदर आसानी चाहते हो यासीन शरीफ पढ़ो। तो ये सूरह यासीन जो कुरान का दिल है, और दिल जो होता है ये पूरी हेड ऑफ द बॉडी होता है, ये पूरी बॉडी को इंसान के पूरे जिस्म को कंट्रोल करता है, इसलिए सूरह यासीन कायनात के तमाम मसाइल का हल अल्लाह ताला ने सूरह यासीन के अंदर। इसलिए नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मोहब्बत के साथ सूरह यासीन की तलावत करने से तुम्हें क्या होगा। अब इस एक हदीस के अंदर देखें क्या फरमाया हुजूर अलैहिस्सलाम ने, फरमाया कि अगर तुम किसी को खौफ मसबात, लोग होते हैं कि कोई प्रोग्राम हो जाता है, कोई शादी हो या कोई ख़त्म वगैरह हो, तो बाद लोग खाना कम बनवा लेते हैं और लोग ज़्यादा आ जाते हैं, या ऐसा होता है उसको बंदे की परेशानी होती है, यार कोई मैं 50 बंदे का और ऑर्डर कर देना तो चंगा सी। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया को उसको इस्तेमाल करने तो पहले यासीन पढ़ो, खुदा उसे खाने की बरकत पा दे, खाने में कमी रिज़्क में कमी को दूर करती है सूरह यासीन। और इस रिज़्क से कमी से मराद ये भी हो सकती है कि बाद लोग वो हैं जो बेरोजगार हैं, उनको अच्छे रिज़्क की तलाश होती है, तो उनको चाहिए कि वो सूरह यासीन पढ़कर अल्लाह की बारगाह में दुआ करें कि अल्लाह यासीन शरीफ के सदके मेरे रिज्क के लिए असबाब पैदा फरमा, खुदा उसके असबाब पैदा फरमाए। और इस हदीस के अंदर दूसरी चीज क्या फरमाई, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिसकी रूह कब्ज होने में मुश्किल हो उसके पास सूरह यासीन पढ़ो, खुदा उसकी रूह आसानी पैदा फरमा देगा। और तीसरी इसी हदीस के अंदर फरमाया कि जो औरत जचगी की हालत के अंदर बच्ची बच्चे की पैदाइश के वक्त मुश्किल वक्त से गुजर रही हो उसके पास सूरह यासीन पढ़ो, खुदा उसके लिए आसानियां पैदा फरमा देगा, अल्लाह उसकी मुश्किलात को दूर फरमा देगा। और फिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी हदीस में आगे जाकर फरमाया कि बच्चे की वलादत के अंदर आसानी हो जाएगी अगर यासीन पढ़ेंगे। फिर सरकार ने फरमाया कि जिसने यासीन को पढ़ा गोया उसने 11 मरतबा कुरान करीम को ख़त्म करने की सआदत हासिल कर ली। इसी हदीस का चौथा जुमला है। और फरमाया कि हर चीज का एक कल्ब होता है और कुरान का कल्ब सूरह यासीन है। तो इस हदीस में जो नई बात हमें बताई गई है वो क्या है कि मुश्किल से निकलने का हल सूरह यासीन, आसानी से ईमान की हालत में रूह कब्ज होने का वजीफा सूरह यासीन, और बच्ची बच्चे की पैदाइश के वक्त औरत की मुश्किल की आसानी के लिए सूरह यासीन। तो ये अल्लाह ताला ने सूरह यासीन के अंदर इतने बड़े फजाइल और इतनी बड़ी बरकात रखी है। इमाम हाकिम ने आगे रवायत किया है एक और हदीस, सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स का दिल सख्त हो जाए, ये बड़ी ईमान अफरोज बात है। क्या फरमाया कि जिस शख्स का दिल सख्त, देखें हम में से हर एक का दिल सख्त होता है, अगर हम चाहें कि हमारा दिल की सख्ती दूर हो, दिल की शिद्दत दूर हो, उसकी सख्ती दूर हो, दिल नर्म हो जाए, तो अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या वजीफा दिया, फरमाया कि जिसके दिल में सख्ती हो वो एक प्याला में ज़ाफ़रान से सूरह यासीन शरीफ को के यासीन वल कुरानिल हकीम, पहली आयत सूरह यासीन की, या कि जिस शख्स की जो है वो दिल की सख्ती हो तो वो एक प्याला ले, उस प्याले के अंदर ज़ाफ़रान के साथ लिखे यासीन वल कुरानिल हकीम, लिखने के बाद फिर क्या करे, उस प्याले के अंदर पानी डाले और वो जो ज़ाफ़रान से लिखा हुआ यासीन की आयत है उसको उसके अंदर मिक्स करके फरमाया वो पी ले, खुदा उसके दिल की सख्ती को दूर फरमा दे। सूरह यासीन दिल की सख्ती को भी दूर करती है। और इमाम इब्ने नज्जार ने अपनी तारीख में हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत किया है। अब आप अंदाजा लगाएं हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु वो अजीम सहाबी हैं जो सारी जिंदगी इब्तदाए इस्लाम से लेकर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वसाल तक, इन्हें हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने ईरान नबूवत किया तो सबसे पहले ईमान लाने वाले कौन से मर्दों में, हजरत अबू बकर सिद्दीक, और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वसाल तक सरकार के साथ रहे। और किसी ने हजरत अबू बकर सिद्दीक से पूछा कि सबसे ज्यादा आपने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जमाना और कुर्बत पाई है, लेकिन एक बात हमें समझ नहीं आती कि आपसे सबसे कम हदीसें रवायत हैं, इसकी क्या वजह है। तो हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर वो सिद्दीक तो सिद्दीक थे ना, आपने अर्ज किया कि मैं इसलिए हदीसें कम रवायत करता हूं कि मैं नहीं चाहता हूं कि मेरे मुंह से कोई ऐसा लफ्ज निकल जाए जो मेरे मुंह से निकले और हुजूर ने ना कहा हो,
मुझे इस डर इस खौफ से मैं हदीसें रवायत नहीं करता हूं। तो इस हदीस के रावी कौन है? हजरत अबू बकर सिद्दीक है। आप फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स ने अपने वालिदैन की या उनमें से किसी एक की हर जुम्मे को ज़ियारत करनी हो, अल्लाह हू अकबर, यानी जिनके माँ बाप फौत हो जाएं, इस दुनिया से चले जाए, और बंदा चाहे कि मैं उनकी ज़ियारत करूँ ख्वाब के अंदर, क्या करूँ? मेरे मुस्तफ़ा ने बड़ा प्यारा वजीफा बताया, अल्लाह हू अकबर। ये सारे नोट करें। और इस हदीस के रावी हजरत अबू बकर सिद्दीक हैं, कोई आम शख्स नहीं है, सिद्दीक अकबर इस हदीस के रावी हैं कि जिस शख्स जो शख्स ये चाहे कि उसे वालदेन की ज़ियारत हो, माँ या बाप दोनों में से जिसकी वो ज़ियारत करना चाहे, तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उसे चाहिए कि वह हर जुमे को अपने वालदेन की कब्र पर जाकर, उनकी कब्र पर बैठ कर, उनके कदमों में बैठ कर सूरह यासीन की तलावत करे, और जब वो वहां बैठ कर सूरह यासीन की तलावत करेगा तो फरमाया उसके हर हर हरफ के बदले में अल्लाह ताला उसके माँ बाप की बख्शिश भी फरमाएगा, उसके दराजात को बुलंद भी फरमाएगा, और उस तलावत कुरान और इस वजीफे की बरकत से खुदा उसको ख्वाब में अपने माँ बाप की जियारत भी कराएगा, उसे मुलाकात भी करवाएगा। कितना प्यारा वजीफा है जी। देखिए ये तकरीबन 10 से जायद हदीसें हैं जो मैंने आपकी खिदमत में पेश की हैं, ये सूरह यासीन के मुख्तलिफ फजाइल हैं जो प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाए। तो अपने फोत शुदा वालदेन का दीदार अगर कोई करना चाहे ख्वाब के अंदर, तो वो जुम्मे को अपने माँ बाप की कब्र पर जाकर वहां यासीन शरीफ पढ़े। तो हुजूर ने फरमाया कि इंशाअल्लाह उस पर करम होगा। एक तो करम ये होगा कि यासीन शरीफ के एक एक हर्फ के बदले अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी क्या करेगा, उसके माँ बाप के दराजात को बुलंद फरमाएगा, और फिर अल्लाह ताला इस यासीन शरीफ की बरकत से इंशाअल्लाह उसको ख्वाब में अपने माँ बाप की जियारत का शर्फ अता फरमाएगा। इमाम अहमद, इमाम अबू दाऊद, इमाम नसाई, इमाम इब्ने माजा और वगैरहुम ने इस हदीस को रवायत किया है। हजरत मौकल बिन यसार रदी अल्लाह तआला अन्हु इस हदीस के रावी हैं। आप बयान फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया कि यासीन कुरान का कल्ब है, इस यासीन के अस्मा को उसको यासीन के अस्मा को जो शुमार किया है। और इमाम गजाली रहमतुल्लाहि तआला अलैहि ने फरमाया कि इस के कल्ब कुरान होने की वजह ये बयान फरमाई है कि ईमान का मदार हशर और नशर के ऊपर है, और मानने और उसका एतराफ करने पर है। तो फरमाया सूरह यासीन हशर और नशर को बहुत उम्दा तरीके से बयान किया गया है, यानी आखरत की जिंदगी सूरह यासीन के मजामीन के अंदर यह है कि इसमें अल्लाह ताला ने हशर और नशर को बयान फरमाया, क़यामत के अहवाल को बयान फरमाया, अपनी कुदरत के करिश्मों को बयान फरमाया, ज़मीनों और आसमानों के इल्म को अल्लाह ने बयान फरमाया, सूरज और चांद के इल्म को अल्लाह, इस सूरह यासीन के अंदर अल्लाह ताला ने फल्कियात के साइंस के इल्म को रखा है। अब जैसे सूरह यासीन में अल्लाह ने फरमाया वल क़मरा क़द्दरनाहु मनाज़िला हत्ता आदा कल उर्जूनिल क़दीम, कि अल्लाह ताला ने चांद की मंजिलें मुकर्रर की हुई है, और वो जब अपनी मंजिलें तय करते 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 जब आखिरी मंजिल में पहुंचता है तो हत्ता आदा कल उर्जूनिल क़दीम इस तरह पतला हो जाता है जिस तरह के खजूर के सूखी टहनी होती है। तो फिर इसी तरीके से वशम्सु यम बगी, फिर उनके सूरज की जो है वो बयान कर दिया। फल्कियात का इलम भी अल्लाह ने इसके अंदर बयान फरमाया, आसमानों का इलम भी अल्लाह ने इसके अंदर बयान किया, ज़मीनों का इलम भी इसके अंदर बयान फरमाया। तो इमाम गजाली रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने इसमें हशर और नशर का इलम बयान फरमाया है, इसलिए सूरह यासीन पढ़ने वाले के हशर और नशर के अंदर अल्लाह ताला आसानियां पैदा फरमाएगा, क़यामत की होलनाकियों में अल्लाह उसके लिए आसानियां पैदा फरमाएगा। फरमाया कि इस वजह से यासीन को कल्ब के मुशाबे करार दिया है, क्योंकि इंसान के बदन का इस्तेहकाम और उसके कवाम कल्ब के जरिया होता है। फरमाया इसी तरीके से इसकी ताईद होती है कि जिसने हशर और नशर पर ईमान रखा हुआ वो और क़यामत के दिन और दोज़ख और जन्नत में रग़बत करने की वजह से और जहन्नम से बचने की वजह से जो है वो अपने गुनाहों को तर्क कर दे, और फरमाया कि वो सूरह यासीन शरीफ की जब तलावत करेगा तो अल्लाह ताला उसे
गुनाहों के फसाद से महफूज रखेगा और नेकियों की लज्जत अता फरमाएगा और ये उसकी बख्शिश का जरिया बनेगी। तो ये सूरह यासीन के बेशुमार फजाइल अल्लाह के प्यारे हबीब नबीब नबी रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने हमें अता फरमाए हैं। इसलिए सूरह यासीन शरीफ को पढ़ना और उसके साथ अपने ताल्लुक को कायम रखना ये हमारी बख्शिश का और उल्फत का और करम का जरिया है। इसलिए नबी अलैहिस्सलाम ने जो है वो इस सूरह यासीन को कुरान का कल्ब करार दिया है। अल्लाह ताला हमें जो है वो सूरह यासीन को के मर्तबे और मकाम को समझने की तौफीक और हिम्मत अता फरमाए। फिर फरमाया कि कुरान करीम फुरकान मजीद के अंदर जो हरूफ तहज्जी हैं और बिलखसूस हरूफ मुकत्तआत हैं जिनके साथ अल्लाह ताला ने सूरह यासीन को भी शुरू किया है, इसी तरीके से अलिफ लाम मीम है। फरमाया कि जिन जिन सूरतों की इब्तदा हरूफ मुकत्तआत के साथ हुई है, जिन जिन सूरतों की इब्तदा, मसलन उनमें अलिफ लाम मीम, ये सूरह बकरा का अलिफ लाम मीम से शुरू होती है। फिर अलिफ लाम मीम जो है अल्लाहु ला इलाहा इल्ला, ये सूरह आले इमरान जो है वो अलिफ लाम मीम से शुरू होती है। फिर इसी तरीके से अलिफ लाम मीम साद सूरतुल आराफ इससे शुरू होती है। यासीन सूरह यासीन इन हरूफ से शुरू होती है। साद सूरह साद इससे शुरू होती है। काफ सूरह काफ इन हरूफ मुकत्तआत से शुरू होती है। फिर इसी तरीके से अलिफ लाम मीम सूरह सजदा इससे शुरू होती है। हा मीम सूरह जासिया इन हरूफ मुकत्तआत से शुरू होती है। फिर इसी तरीके से जो है वो यानी फरमाया कि ये हरूफ मुकत्तआत से शुरू होने वाली जितनी भी सूरतें हैं, फरमाया कि जिन सूरतों के शुरू में कुरान करीम ने इन ये हरूफ मुकत्तआत लाया है, उन सूरतों के बाद अल्लाह ताला ने कुरान की अजमत को बयान फरमाया। जैसे कि अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब, यासीन वल कुरानिल हकीम। फिर इसी तरीके से फरमाया कि आगे जितनी भी ये हरूफ मुकत्तआत से सूरतें शुरू होती हैं उनके शुरू में उसके बाद अल्लाह ताला ने फौरन कुरान की अजमत को बयान फरमाया। तो इंसान अगर चाहे कि कुरान का फैज उसे मिले, कुरान की बरकतें उसे मिलें, तो वो सूरह यासीन शरीफ के साथ अपने ताल्लुक को कायम रखे। अल्लाह ताला हम सबको दीन की अजमतों को समझने की तौफीक और हिम्मत अता फरमाए।